भारत और पाकिस्तान के बंटने के सिलसिले में दो बहस इस देश में बहुत कॉमन हो गई है और एक नैरेटिव बहुत आसानी से कहा जाता है, अंग्रेजों ने हमें बांट दिया, अंग्रेजों ने हमें बांट दिया। यह बहुत दिन तक चला। भारत के दो टुकड़े अंग्रेजों ने कराए, यह हुआ। फिर यह कहा गया कांग्रेस ने देश को बांटा है, यही हो रहा है। इसी बात विवाद में चल रहा है। बीजेपी कहती है नेहरू जी ने किया, इसने किया, लेकिन जो असली उसका कल्प्रिट है, जो चोर है, हम इसलिए उसके बारे में नहीं बोलते कि जैसे हमको इस्लामिक आतंकवाद कहने में डर लगता है, इसी तरीके से हमने कभी ये नहीं कहा कि भारत और भारत का जो विभाजन था वो भारत की मुस्लिम लीग ने कराया था। और भारत का विभाजन की इंप्लीमेंटेशन जरूर हुआ हो 15 अगस्त 1947 को, लेकिन 1940 में 23 मार्च 1940 को लाहौर के अधिवेशन के अंदर एक रेजोल्यूशन पास हुआ, मुस्लिम लीग का अधिवेशन था, और उसमें कहा गया कि पाकिस्तान बनेगा। तो 1940 में पाकिस्तान बनने की नींव रखी गई थी भाई। फिर अंग्रेज कहां से आ गया? अंग्रेज तो मुस्लिम लीग में था नहीं। लेकिन इस विवाद में कि भारत अंग्रेजों ने बांटा, कांग्रेस ने बांटा, मुस्लिम लीग ने जो असली कल्प्रिट थी उसको हम छोड़ देते हैं, और वो कितने खुश हैं कि ये मूर्ख आपस में ही लड़ रहे हैं। उसका क्या अंदाजा नहीं है कि 40 में जब ये अनाउंस हो गया तो बहुत सारे सियालकोट तक वो ट्रेन आती थी, जम्मू से चल के, कोई और दूसरा रास्ता नहीं था। तो बहुत सारे समझदार लोगों को लगा, एक महिला पीछे खड़ी हुई है, इतने युवा लोग हैं दुर्ग में, कोई सीट दे दे और आपको सीट ना मिले तो यहां पे आके बैठ जाए आप, कोई मसला नहीं है, बैठने से ही मतलब है ना। प्लीज कोई महिला अगर इस हॉल में खड़ी हो तो ये बड़े उसकी बात है, इतने सारे युवा लोग हैं। तो आप देखिए कि जब वहां डिस्टर्बेंस होने लगा 1944 तक, इस बात को थोड़ी देर के लिए सोचिएगा कभी। यह बात अलग है कि वो मामला समाप्त हो गया, लेकिन हम उस मानसिकता से बाहर नहीं आए। तो जिनको आना था वो आ गए, जिनको लगा कि अब पाकिस्तान बनना तो है, आज बने या कल बने, रेजोल्यूशन तो हमने ऑफिशियली पास कर ही दिया है, उस पर हम इंप्लीमेंटेशन भी करेंगे। 14 अगस्त 1946 की घटना किसी को याद है? ये इस देश में ऐसी घटनाएं हैं कि जिसे भुलाया नहीं जा सकता, जिसको इग्नोर भी नहीं किया जा सकता। 14 अगस्त 1946 को इस देश में मुस्लिम लीग के नेताओं ने कहा था डायरेक्ट एक्शन। डायरेक्ट एक्शन का मतलब यह था कि हम कोई मांग संविधान के माध्यम से तुमसे नहीं मांगेंगे, हम सीधे सड़क पे उतरेंगे। और इस देश में पता नहीं, लोग आज तो गूगल का जमाना है, इंफॉर्मेशन का फ्लो है, कम्युनिकेशन इतना है, इंफॉर्मेशन इतनी है कि आपके पास किसी सोर्स की कमी नहीं है। 14 अगस्त 1946 को यूनाइटेड बंगाल का चीफ मिनिस्टर था सौराब वर्दी। उस सौराब वर्दी ने, देखिए कि जो उस वक्त भी लोग थे जिनको बार बार कहा जाता है कि हम एक थे, हमने सारी लड़ाई आजादी की एक साथ लड़ी, इस बड़े झूठ को मैं फ्रॉड ही कहता हूं। सौराब वर्दी यूनाइटेड बंगाल का चीफ मिनिस्टर था। उसने अपनी जो लोकल पुलिस थी, स्टेट पुलिस थी, उसको 3 दिन की छुट्टी पे भेजा। सारे डॉक्यूमेंट अवेलेबल हैं, और कोई डॉक्यूमेंट, मैं बार बार आरएसएस का नाम इसलिए लेता हूं, इस देश में ये एक फैशन हो गया है कि जैसे ही कोई आप तथ्य को कहे तो आपको कॉर्नर करने के लिए इसे आरएसएस का बता दो। कोई ये राइट विंगर है, ये एंटी मुसलमान है भाई, इसलिए झूठी बातें कह रहा है। गूगल के दौर में कुछ छुपाया नहीं जा सकता, और नहीं छुप रहा, इसीलिए लोग जल्दी जल्दी अंदर जा रहे हैं। जो पहला डायरेक्ट एक्शन हुआ, सौराब वर्दी ने अपने राज्य की पुलिस को 3 दिन की छुट्टी दी, और सड़कों पे हिंदुओं का सामूहिक कत्लेआम हुआ। उसकी तस्वीरें आप देखेंगे तो आज का समाज डर जाएगा। खूब खुल्लम खुल्ला, ये मैं इसलिए डेट बता रहा हूं, 14 अगस्त 1946 को भारत में पहला डायरेक्ट एक्शन हुआ मुस्लिम लीग के कहने से, जिसमें हजारों लाखों हिंदू मारे गए। और उस जमाने तो ना बंदूक थी, ना दूसरे वेपन थे, लिटरली तलवारों से जो कत्लेआम होता है, सड़कों पे, रेलवे स्टेशनों पे, बस स्टैंड पे, ऐसे लग रहा था कि मतलब सिर्फ लाशें लाशें बिछी हुई हैं। वो तस्वीरें सब अवेलेबल हैं, और अगर आपको नहीं मिल रही हो तो कलकत्ता चले जाइए, बड़ी लाइब्रेरी है, वहां सब कुछ मौजूद है, पूरे अखबार भरे हुए, सब लिखा हुआ है। लेकिन हमने उसको पढ़ना ही नहीं चाहा।
मात्र एक साल के अंदर 14 अगस्त 1946 में यह घटना घटती है और 14 अगस्त 1947 को पाकिस्तान बन जाता है। हम किस गलतफहमी के शिकार हैं? बंगाल 2 हिस्सों में टूट जाता है, लेकिन हमने उस तमाम सारी चीजों को लोगों को नहीं बताया।